अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आवाज़ आ रही है? कैन यू हियर मी? ओके ग्रेट। लेकिन आज विल ट्राई टू कंप्लीट दिस चैप्टर, इफ नॉट तो मंडे को इंशाल्लाह से वाइंड अप करेंगे। इफेक्टिव इन इफेक्टिव टीम्स के डिफरेंस से हमने स्टार्ट करना है। दिस इज द लास्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, और इस पार्ट के अंदर चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, एंड ईच ऑफ दीज क्वेश्चन आर इम्पॉर्टेंट रिगार्डिंग योर एग्जामिनेशन। The first question will be the difference between effective and ineffective teams. That's a very thorough, detailed question. Effective or ineffective teams mein differences kya hain, aur kin points pe effective or ineffective team differentiate karti hai. Second topic is going to be how to evaluate team performance. Team performance ki evaluation teen cheezon pe hoti hai: efficiency pe, economy pe, aur effectiveness ke upar. So we will identifying that how to evaluate team performance. Then we have some tools and techniques for team building. Team building की कुछ techniques और कुछ tools हैं, इनपे हम group को ही इनकी बात करेंगे. So we'll see to it कि अगर आज ये complete हो जाए तो Monday को past papers कर लेंगे, otherwise मेरा ख्याल है group को ही नहीं हो पाएगा, बाकी तीनों हम आज कर लेंगे. किसी भी team के अंदर manager का जो prime purpose होता है, that is to build effective teams. किसी भी organization के अंदर team leader जो होता है या टीम मैनेजर जो होता है, उसका काम होता है कि उसने इफेक्टिव टीम बिल्डिंग करनी होती है. बिकॉज एंड ही ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड दैट वाई द इफेक्टिव टीम इज रिक्वायर्ड टू अचीव लॉन्ग टर्म गोल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. तो इफेक्टिव और इनइफेक्टिव टीम्स को डिफरेंशिएट करने के लिए सो मेनी राइटर्स एंड सो मेनी थियरीज हैव बीन रिटन, एंड डिफरेंट ऑथर्स हैव सजेस्टेड डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू. सो हम उन तमाम करेक्टरिस्टिक्स को कंसॉलिडेट कर लेते हैं. वी विल ब्रिंग देम टुगेदर एंड वी विल सी दैट हाउ effective and ineffective teams differentiate. हम total 8 characteristics के ऊपर, 8 features के ऊपर differentiate करेंगे effective और ineffective teams. So the first factor is success. Effective team उस team को कहते हैं जो अपने goal को achieve कर ले, the team that is able to achieve their goals, that is success. Ineffective team जो है वो उस team को कहते हैं that fail to achieve their goals, जो अपने goals को achieve ना कर सके. Effective team is one that achieve their goals. Ineffective team is one that is not able to achieve their goals. In fact, जो team partially successful होती है, उन्हें भी हम ineffective ही कहते हैं. The team that is partially successful is also known as ineffective. The second point of differentiation is effective team focused जो होती है. Team members are very clearly aware of their goal and their objective, and they have them in their mind all the time. And they are very much good in using time. Ineffective team ke paas focus ka fukdan hota hai. They are not focused. They don't have their mind, their objective. Har waqt unke objectives unke mind mein nahi hote. And for that purpose, they may also waste time. Effective team ke andar decision making collective hoti hai. Very simple, consensual decision making hoti hai. Aur ineffective team ke andar decision making is dominated by one member, ideally the team leader. टीम लीडर जो है वो डिसीजन लेता है और इम्पोज करता है अपने पॉइंट ऑफ व्यूज को रेस्ट ऑफ द टीम मेंबर्स के ऊपर. इफेक्टिव टीम्स के अंदर कम्युनिकेशन बड़ी स्ट्रांग होती है, गुड कम्युनिकेशन होती है. मेंबर्स आर वेल अवेयर व्हाट्स हैपनिंग अराउंड, दे आर वेल इन्फॉर्म्ड, दे आर ट्रूथफुल. जबकि इनइफेक्टिव टीम्स के अंदर मेंबर्स जो है वो ट्रूथफुल नहीं होते, कम्युनिकेशन ओपन नहीं होती, मेंबर्स वेल इन्फॉर्म्ड नहीं होते. इफेक्टिव टीम्स कलेबरेट करती हैं. कलेबरेट से क्या मुराद है? ये वो सिनर्जी इफेक्ट वाला कॉन्सेप्ट है. They believe that they have to do whatever it takes to complete the job. Each team member will do whatever it takes to get the job done, regardless of the fact कि वो चीज़ उसके skill set में आती है या नहीं आती है. जैसे हमने football team की मिसाल ली थी कि जब goal score कर रहे होते हैं तो सारी team collaborate कर रही होती है. Goal scoring करते हुए defender ये नहीं कहता कि मैं तो defender हूँ, मैं तो नहीं आऊँगा आगे attacking line पे खेलने, वो भी आया होता है attack करने के लिए. तो इसे collaborate करना कहते हैं, ठीक है ना. जबकि इनइफेक्टिव टीम में मेंबर सिर्फ अपना काम कर रहे होते हैं, दे आर जस्ट डूइंग देयर ओन जॉब. टीम मेंबर डू नॉट गिव सपोर्ट टू ईच अदर, ईच मेंबर डज हिज ओन जॉब एंड इज अनविलिंग टू डू एनीथिंग दैट इज नॉट स्पेसिफाइड इन द जॉब डिस्क्रिप्शन. जॉब से बढ़ के नहीं करते. तो इसीलिए इफेक्टिव टीम में सिनर्जी होती है, इनइफेक्टिव टीम में सिनर्जी नहीं होती, लैक ऑफ सिनर्जी होती है. इफेक्टिव टीम्स के अंदर कॉन्फ्लिक्ट पॉजिटिव होते हैं. कॉन्फ्लिक्ट पे अगर आगे हम पूरा चैप्टर पढ़ेंगे, कॉन्फ्लिक्ट तो आने ही आने होते हैं टीम्स के अंदर. Conflicts always exist in a team. Conflict positive कब होता है? जब team member willingly conflict को discuss करें और उसे remove करें.
and they reach a suitable solution, suitable agreement, jo sab ko, jis pe sab ki razabandi ho. Conflicts are inevitable. Inevitability ka matlab hota hai nagozir, something that has to occur. But the way the conflicts are resolved, that is important. Conflict ko hum resolve kaise karte hain, ye important hai. On the other hand, ineffective teams ke andar conflicts resolve nahi hote, agar hon bhi to patch up hota hai. Patch up ka matlab hai short term resolution. Short term differences ko ab remove karte hain aur wo differences wo fir dobara ubhar aa samne aa jate hain. Compromise never lasts long. So ineffective teams ke andar the members fail to resolve conflict. Effective team mein mutual support hoti hai, har member ek dusre ko support karta hai, contribute karta hai towards the collective goal of the team. Aur ineffective team mein mutual support nahi hoti, team members are not properly aware what other members have achieved or what they can do to contribute to others' achievement. Effective team mein team spirit high hota hai, motivation high hoti hai, team member mein self sense of identity high hoti hai, team member believe themselves to be a part of that team. Jabki ineffective team mein team spirit nahi hota, members ineffective team ke andar simply apna kaam karte hain, they are not motivated to contribute to the greater good of the team. So ye 8 points hain. There are 8 points on which effective and ineffective teams differentiate: success, focus, decision making, communication, collaboration, conflict, support and team spirit. In 8 points ke upar effective ineffective teams differentiate karti hain. An important question regarding examination abhi tak appear nahi hua kabhi bhi paper mein. Chances are very high ki examiner iske upar question put kare. Dusra isme jo important area hai discussion ka, that is how to evaluate team performance. Kisi bhi organization ke liye team performance ko evaluate karna do wajuhat ki bina pe zaruri hai. There are two important reasons for which we need to evaluate team performance. Number one, team performance evaluation jo hai ye controlling mein help karti. You can control the performance, you can measure the achieved outcome with the planned outcome, aur uski base pe fir aap variance analysis karke uski base pe aap future planning kar sakte hain. So team performance is required to control the performance of the individual taki aap naye sire se plan kar sake. Dusra important reason jo hai measuring and evaluating team performance is to determine the team incentive and rewards. हमने 7 chapter में पढ़ा था कि हमें reward individuals के लिए भी होते हैं और groups के लिए भी होते हैं. तो हमें performance based rewards जो हैं वो groups को भी देने होते हैं. So there are two important reasons for which firms assess and evaluate team performance. The first reason is team performance इसलिए evaluate की जाती है because you have to control for the future. And number two, team performance इसलिए evaluate की जाती है because you have to determine the level of incentive and rewards to be given to the team. Team performance ko evaluate karne ke mukhtalif mechanisms hain, mukhtalif tareeke hain. The most commonly used way is known as a 3E model: economy, efficiency and effectiveness. Ise hum 3E model kehte hain. Economy ka matlab hai team ne budget, jo team ko budget diya gaya tha, jo cost jisme team ne operate karna tha, kya wo budget team ne exhaust kiya, extra spending to nahi ki. The economy is measured by the success of a team in controlling the cost. Cost control aap judge karte hain by variance analysis, compare actual spending with the budgeted spending, planned spending. Theek hai, aur there is often a spending limit for each work group in the annual budget of the organization. Aksar jo idare hain wo aapko annual budget mein allow karte hain ki isse upar aap spend nahi karenge. To economy is measured by determining the cost control of the team. Efficiency is measured by resource usage or productivity of the team. Ek team ne kitne resources effectively use kiye, ek team ke ne jo productivity kitni di, output per member kitni thi, team ke andar jo overall performance thi per member wo kitni zyada thi. Productivity keh lein ya resource consumption keh lein. For example, ek sales teams ko aapne target diya 1000 units ka, और 4 मेंबर थे टीम में और एग्जैक्टली 1000 यूनिट्स टीम ने बेचे, तो एफिशिएंसी कितनी रही? लेट्स एवरेज 250 यूनिट्स पर मेंबर. ठीक है ना, एफिशिएंसी इज अ मेजर ऑफ अमाउंट ऑफ रिसोर्स यूज्ड फॉर द टास्क. एक टास्क को अचीव करने के लिए रिसोर्सेज कितने इस्तेमाल हुए. ठीक है, प्रोडक्टिविटी जो है वो मेजर की जाती है रिसोर्स यूजेज की बेस पे. इसी तरह आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो मेजर की जाती है आउटपुट पर लेबर आवर की बेस पे या सेल्स रेवेन्यू पर टीम मेंबर की बेस पे. एक मेंबर ने
जस्ट होल्ड ऑन फॉर अ मोमेंट, एक मिनट दीजिएगा प्लीज. ओके सॉरी फॉर इंटरप्शन. तो एफिशिएंसी जो है वो मेजर की जाती है रिसोर्स यूजेज की बेस के ऊपर, आपके जो रिसोर्सेज हैं वो कितने इस्तेमाल हुए एंड हाउ दोज रिसोर्सेज वर मैनेज. ओके तो रिसोर्स यूजेज जो है उसको हम डिटरमिन करते हैं इन टर्म्स ऑफ टू व्हाट एक्सटेंट द टीम वाज एबल टू परफॉर्म अंडर द गिवन और स्टिपुलेटेड रिसोर्सेज. ठीक, टीम जो है उसको कितने रिसोर्सेज दिए गए थे और टीम ने उसके अंदर कितने रिसोर्सेज यूज किए. और तीसरा है इफेक्टिवनेस. इफेक्टिवनेस जो है दैट इज मेजर्ड अंडर थ्री थिंग्स, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव एंड टाइम स्केल. क्वांटिटेटिव इफेक्टिवनेस से मुराद है वॉल्यूम ऑफ आउटपुट मीट किया कि नहीं किया. क्वालिटेटिव इफेक्टिवनेस से मुराद ये है इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी, कस्टमर सेटिस्फेक्शन फॉर एग्जाम्पल, नंबर ऑफ आइटम्स रिजेक्टेड. और टाइम स्केल इफेक्टिवनेस से मुराद है बजट, जो आपको टाइम लाइन दी गई थी, जो टारगेट ऑफ कंप्लीशन का टाइम दिया गया था, वो टारगेट डेडलाइन मीट की कि नहीं की. एक इसके ऊपर छोटी सी एग्जांपल डिस्कस करते हैं. लेट्स टॉक अबाउट अ वेरी क्विक एग्जांपल. लेट्स से एक टीम को कुछ टारगेट्स दिए गए ओके. देयर वाज अ सेल्स टीम, एक सेल्स टीम थी जिसको कुछ टारगेट्स दिए गए और उनकी अचीवमेंट सामने आई. फॉर एग्जांपल, दे वर गिवन अ टारगेट ऑफ वॉल्यूम, दे हैड टू सेल, अ सेल्स टीम वाज ऑफ 4 मेंबर्स. ठीक है, टारगेट दिया गया जी 100 यूनिट्स का. ठीक है, विद कस्टमर सेटिस्फेक्शन लेवल to be maintained at 95% with a given budget of 10,000 rupees. Some resources were given. For example, resources in a kis kisam ke diye gaye, they were given some resources like fuel, printer, vehicle. Let's say, ठीक है, they were given a target deadline of 4 months. Let's say, this was some of the targets for the team. Achieve क्या किया जी? 1200 units were sold with 92% customer satisfaction level. Consuming a total budget of 11,000 rupees, 90% resources utilize kiye aur 4 months aur 1 week mein ye target unhone achieve kiya. Let's suppose this was what happened. Theek hai, ek sales team ko aapne kuch targets diye the. Ab volume that measures quantitative, so team was quantitatively effective. Quantitative effectiveness was there. ठीक है, कस्टमर सेटिस्फेक्शन 95% का टारगेट था, 92% पे क्लोज किया, नो क्वालिटेटिव इफेक्टिवनेस, क्वालिटेटिव इफेक्टिवनेस नहीं थी. ठीक है, टीम वॉज
नॉट इकोनॉमिकल, जितना बजट दिया गया था उस बजट को एक्सीड कर दिया, टीम की इकोनॉमी फेल हो गई। टीम वॉज एफिशिएंट, जितने रिसोर्सेज दिए गए थे उतने रिसोर्सेज यूज़ किए, एंड टीम वॉज नॉट इफ टाइम स्केल्ड इफेक्टिवनेस नहीं थी, टाइम स्केल्ड इफेक्टिवनेस नहीं थी, ठीक है। दैट इज हाउ वी मेजर। तो टीम परफॉर्मेंस को मेजर करने के तीन तरीके होते हैं, देयर आर थ्री वेज टू मेजर टीम परफॉर्मेंस। एक होती है इकोनॉमी, एक होती है एफिशिएंसी, और एक होती है इफेक्टिवनेस। इकोनॉमी इज मेजर्ड बाय द अमाउंट स्पेंड बाय द टीम, एफिशिएंसी इज मेजर्ड बाय द रिसोर्स यूसेज, एंड इफेक्टिवनेस इज मेजर्ड बाय क्वांटिटेटिव वॉल्यूम, क्वालिटेटिव एनी अदर एलिमेंट ऑफ क्वालिटी एंड टाइम स्केल फॉर अचीवमेंट, ठीक। वेदर द पर्टिकुलर टास्क इज कंप्लीटेड बिफोर डेडलाइन और बिफोर द टास्क, जो भी आपको दिया गया। देर आर सम अदर वेज टू मेजर टीम परफॉर्मेंस एज वेल, फॉर एग्जाम्पल लेवल ऑफ जॉब सेटिस्फेक्शन अमंग्स द टीम मेंबर्स, टीम मेंबर्स ने कितना जॉब सेटिस्फेक्शन को इंजॉय किया या टीम मेंबर्स ने कितना हैप्पीली वो काम किया। बट दैट पर्टिकुलर लेवल, दैट पर्टिकुलर पॉइंट डज नॉट लिंक विद अचीविंग द गोल, कि टीम मेंबर अगर सेटिस्फाइड थे तो ही गोल अचीव होगा, या अगर टीम मेंबर सेटिस्फाइड नहीं थे तो गोल अचीव होगा, तो इसका कोई लिंक ऐसे आपस में डिफाइंड नहीं है। देर इज नो सच कनेक्शन सो फार। लेकिन जो 3E मॉडल है दैट इज वेरी क्लियर, दैट दैट हैज क्वाइट क्लैरिटी, ठीक है। उसके अंदर जो क्लैरिटी है वो बड़ी क्लियर है, लेकिन ये जो जॉब सेटिस्फेक्शन है इसके ऊपर अंडरस्टैंडिंग अभी थोड़ी सी वेग है, थोड़ी सी वीक है, कि टीम मेंबर ने जो काम अचीव किया है वो उसमें उनकी अपनी पर्सनल सेटिस्फेक्शन जो है वो कितनी ज़्यादा थी, ठीक है। सो दैट इज एन इम्पॉर्टेंट मॉडल टू टॉक अबाउट, ये एक इम्पॉर्टेंट मॉडल है जिसके अंदर हम टीम की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर लेते हैं। इसके बाद हैं टूल्स एंड टेक्निक्स ऑफ इफेक्टिव टीम बिल्डिंग। इसमें दो इम्पॉर्टेंट टर्म्स हैं, एक है टूल और एक है टेक्निक। रिमेंबर टूल जो होता है ये प्रोसेस से एक्सटर्नल होता है, एक्सटर्नली इस्तेमाल होता है, और टेक्निक जो है प्रोसेस के अंदर इस्तेमाल की जाती है। टेक्निक जो है ये प्रोसेस के अंदर इस्तेमाल की जाती है, और टूल जो है ये प्रोसेस के बाहर फॉल करता है। इसकी बड़ी सिंपल सी मिसाल है कि गाड़ी एक मैकेनिक जब सही करते हैं तो मैकेनिक के पास कुछ टूल्स होते हैं ना, स्क्रू ड्राइवर है, रैंच है और टूल्स हैं, और उसके पास एक स्किल है, वो टेक्निक है जिससे वो उस टूल को इस्तेमाल करता है। अगर सिर्फ स्किल होगी, स्किल होगा और टूल नहीं है तो यूजलेस है, या अगर सिर्फ स्किल टूल है और स्किल नहीं है तो भी यूजलेस है। ये पहले दो पैराग्राफ्स में है ये टेक्निक्स को डिस्कस करते हैं, और उसके बाद आगे टूल्स पे बात होती है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको टूल्स एंड टेक्निक्स को अलग अलग करके एक्सप्लेन करने को कहा जा सकता है। किसी भी टीम के अंदर इफेक्टिव टीम बिल्डिंग के लिए टेक्निक्स क्या इस्तेमाल होती हैं? पहली टेक्निक है गुड टीम मैनेजमेंट, दिस इज द फर्स्ट टेक्निक। द टीम लीडर शुड बी मैनेजिंग द टीम इन अ गुड वे। अगर आपकी टीम मैनेजमेंट अच्छी है तो इफेक्टिव टीम बिल्डिंग होगी। द सेकेंड टेक्निक इज द सेकेंड सेंटेंस, टीम लीडर शुड ट्राई टू बिल्ड अ टीम बाय अपॉइंटिंग इंडिविजुअल टू फुलफिल ऑल द नेसेसरी रोल्स। टू अपॉइंटिंग टीम मेंबर्स टू फुलफिल ऑल नेसेसरी रोल्स, ये दूसरी टेक्निक है। थर्ड टेक्निक क्या है? गिविंग टाइम टू द टीम टू डेवलप। आप टीम को टाइम देते हैं डेवलपमेंट के लिए। हमने पढ़ा था टकमैन के मॉडल में, इट टेक्स द टाइम फॉर द टीम टू डेवलप। टीम फॉर्मिंग से परफॉर्मिंग की स्टेज पे एकदम नहीं पहुंच जाती, वक्त लगता है, आहिस्ता आहिस्ता टाइम लगता है, ठीक है। चौथी टेक्निक क्या है? मैनेजर शुड कीप द टीम अवेयर ऑफ देयर गोल्स एंड देयर ऑब्जेक्टिव। टीम को आगाह रखना कि वो कि उनके ऑब्जेक्टिव क्या है, MBO बेसिकली। पांचवी टेक्निक क्या है? ओपन कम्युनिकेशन एंड फुल डिस्कशन ऑफ प्रॉब्लम्स, ये पांचवी टेक्निक है। और छठी टेक्निक क्या है? एज द टीम डेवलप द मैनेजर शुड चेंज हिज स्टाइल सो दैट द टीम कैन रीच देयर ओन डिसीजन। हमने पढ़ा था टकमैन के मॉडल में कि जब टीम डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट से गुजरती है तो हर स्टेज के ऊपर आप अपना स्टाइल चेंज कर लेते हैं, एंड बाय द टाइम टीम रीचेज इट्स परफॉर्मिंग स्टेज आप जो है वो कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग के स्टाइल को इनकरेज कर रहे होते हैं। यू आर इनकरेजिंग द टीम टू मेक कलेक्टिव डिसीजंस ऑफ देयर ओन, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टेक्निक है। तो इन दो पैराग्राफ्स में छह टेक्निक्स मौजूद हैं, यू हैव सिक्स टेक्निक्स इन दीज टू पैराग्राफ्स। पहली टेक्निक गुड टीम मैनेजमेंट, दूसरी टेक्निक अपॉइंटिंग इंडिविजुअल्स टू फुलफिल नेसेसरी रोल्स, तीसरी टेक्निक गिविंग टाइम टू द टीम टू डेवलप, चौथी टेक्निक कीपिंग द टीम मेंबर अवेयर ऑफ देयर ऑब्जेक्टिव्स, पांचवी टेक्निक ओपननेस इन कम्युनिकेशन एंड फुल डिस्कशन ऑफ प्रॉब्लम, और छठी टेक्निक अलाउइंग द टीम टू रीच टू कंसेंसुअल डिसीजन मेकिंग, ठीक है। दो टूल्स हैं, देयर आर टू टूल्स ऑफ टीम बिल्डिंग। पहला टूल है ट्रेनिंग,
The first tool is training and the second tool is incentives. Ab ye dono tools jo hain ye job ki boundary se bahar fall karte hain, they fall outside the scope of the work. Kuch training tools team leaders use karte hain to encourage team development. Team development ko encourage karne ke liye team leaders use some of the tools. Isme training do kisam ki hoti hai. Ek hoti hai inbound training aur ek hoti hai outbound training. There are two types of training, inbound training and outbound training. Inbound training jo hai wo on job hoti hai, ek job ke upar hoti hai, aur outbound training jo hai wo job ke scope ke bahar hoti hai. Normally outward bound trainings are more effective. Outward bound training se kya murad hai ki aap ek team ko normal work experience se bahar bhej dete hain. You send them to some other place so that they can share experience outside work. Iske do fayde hote hain. Outward bound training ke do fayde hote hain. Number one, team members get to know each other well. Team member ek dusre ko behtar taur pe samajh sakte hain. Jab aap unhe normal work environment se bahar bhej denge to team members would know each other well. And secondly, टीम मेंबर्स जो हैं जब किसी वर्क प्लेस से हट के काम करेंगे सो दे विल रिलाई ऑन ईच अदर मोर. वो उनकी आपस में डिपेंडेंस बढ़ जाएगी सो दैट कोलैबोरेशन बढ़ जाएगी और सिनर्जी आ जाएगी विच विल हेल्प देम अकम्पलिश द टास्क इन अ बेटर वे. ठीक है, तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए और एनी ऑर्गेनाइजेशन आप क्या करते हैं कि दो फवायद हासिल करते हैं इन टर्म्स ऑफ outward bound training. Outward bound training में दो benefits हैं. Number one, team gets to know each other well. And number two, team rely on each other more so that they can contribute to a common goal. ठीक है, और फिर ये जो experience वो लेके आते हैं बाहर जाके जो training का experience लेके आते हैं that should continue after the course has ended so that team member work better together when they return to the work. जब वो वापस आ जाएं तो वो फिर आगे उस काम में कंट्रीब्यूट करते रहें. ठीक, दूसरा टूल हम इस्तेमाल करते हैं इंसेंटिव का. हमने पढ़ा था अगेन 7 चैप्टर में कि हमें टीम परफॉर्मेंस के लिए इंसेंटिवाइज करना होता है. वी हैव टू गिव देम इंसेंटिव. तो इंसेंटिव जो होते हैं दे आल्सो हेल्प टू इंप्रूव टीम इफेक्टिवनेस. जितना आप किसी टीम को इंसेंटिव देते हैं उतनी टीम इफेक्टिवनेस बेहतर हो जाती है. सो दो टूल्स हैं, ट्रेनिंग एंड इंसेंटिव, और 6 टेक्निक्स हैं. गुड टीम मैनेजमेंट, appointing individuals to fulfill necessary roles, giving time to the team to develop, keeping a manager should keep aware the team of their objectives, encouraging openness in communication and full discussion of problems, and allowing the team to reach decision through consensus and collective arguments. ठीक है, clear हो गया यहाँ तक? Any question so far? Okay, good. लास्ट पार्ट है ग्रुप कोहियन का, पेपर में आ चुका है एक शॉर्ट क्वेश्चन की हद तक. लेट्स वाइंड इट अप टुडे. ग्रुप कोहियन क्या होती है? ग्रुप कोहियन कहते हैं बॉन्ड को. टीम मेंबर्स जो हैं वो कितने यूनाइटेड हैं आपस में, उनकी आपस में बॉन्डिंग कितनी स्ट्रांग है, जैसे हम कोहियन कहते हैं. कोहियन का मतलब होता है द डिग्री टू विच टीम मेंबर्स आर बॉन्डेड टुगेदर. टीम मेंबर्स शेयर अ स्ट्रेंथ टुगेदर. जब कोहियन ज्यादा होती है तो ग्रुप स्ट्रांग होता है, स्टेबल होता है, और ग्रुप एग्जिस्ट करता रहता है. टीम मेंबर्स यूनिफॉर्मली मूव करते हैं दूसरे के साथ. कोहियन वीक होती है तो ग्रुप जल्दी टूट जाता है, ग्रुप एक दूसरे के साथ इफेक्टिवली ऑपरेट नहीं कर पाता, आपस में अंडरस्टैंडिंग लेवल्स जो हैं वो वीक होते हैं. ठीक है, और जो ग्रुप है वो आपका बहुत जल्दी डिसबैंड हो जाता है. तो ग्रुप मेंबर्स जो हैं उनकी कोहियन वेरियस फैक्टर्स पे डिपेंड करती है. ग्रुप मेंबर्स जो हैं उनकी कोहियन डिपेंड करती है वेरियस फैक्टर्स के ऊपर. देयर आर टोटल ऑफ 10 फैक्टर्स दैट डिटरमिन ग्रुप कोहियन. एग्जामिनेशन में एग्जामिनर ने लिस्ट मांगी थी इन 10 के 10 फैक्टर्स की. लिस्ट डाउन ऑल द फैक्टर्स व्हिच यू बिलीव क्रिएट ग्रुप कोहियन. उन तमाम फैक्टर्स को लिस्ट डाउन कर दें जो आपके ख्याल में ग्रुप कोहियन क्रिएट करते हैं. तो एग्जामिनर ने पेपर में इसके ऊपर आपसे एक लिस्ट डिमांड की थी. There are 10 factors that create group cohesion. 10 factors हैं जिनसे group cohesion पैदा होती है, और ये 10 के 10 factors बड़े important हैं. All of these factors play a pivotal and an important role. पहला factor है size of group. अच्छा, हर factor एक direct या indirect relationship जो है वो show करता है. हर जो factor है वो direct relationship जो है वो show करता है. तो पहला जो factor है वो है group का size. Smaller group होगा तो cohesion ज़्यादा होगी,
larger group hoga to cohesion kam hogi. The size of the group has an inverse relation with the cohesion. Size of the group has inverse relationship with the cohesion. ठीक है ना, ग्रुप का जो साइज होता है, साइज ऑफ ग्रुप इज इनवर्सली रिलेटेड टू ग्रुप कोहेशन. लार्जर द ग्रुप वीकर द कोहेशन. ठीक है, 10 दोस्तों का ग्रुप है तो कोहेशन कम होगी, 3 दोस्तों का ग्रुप है तो कोहेशन ज्यादा होगी. देन वी हैव हेट्रोजेनिटी वर्सेस होमोजेनिटी. होमोजीनियस ग्रुप्स वो होते हैं जो सिमिलर करेक्टरिस्टिक्स शेयर करते हैं, जैसे एज, जेंडर, रिलीजियन, डेमोग्राफिक बैकग्राउंड. चार दोस्तों का ग्रुप है और चारों मेल्स हैं तो कोहेशन ज्यादा होगी, या चार दोस्तों का ग्रुप है और चारों फीमेल्स हैं तो कोहेशन ज्यादा होगी, एज कम्पेयर टू चार का ग्रुप है, दो मेल हैं और दो फीमेल हैं. हेट्रोजीनियस ग्रुप्स वो होते हैं जिसमें वराइटी होती है, जिसमें डाइवर्सिटी होती है. हेट्रोजीनियस ग्रुप्स वो होते हैं जिसके अंदर वराइटी ज्यादा होती है. होमोजीनियस ग्रुप्स वो होते हैं जिसके अंदर यूनिफॉर्मिटी ज्यादा होती है. तो होमोजीनियस ग्रुप्स जो हैं, होमोजेनिटी जो होती है इज डायरेक्टली रिलेटेड, होमोजेनिटी इज डायरेक्टली रिलेटेड टू ग्रुप कोहेशन. हेट्रोजेनिटी इज इनवर्सली रिलेटेड टू ग्रुप कोहेशन. ठीक, हेट्रोजेनिटी जो है वो इनवर्सली रिलेट करती है, होमोजेनिटी जो है वो डायरेक्टली रिलेट करती है. हेट्रोजीनियस ग्रुप्स आर द ग्रुप्स जिसके अंदर डिफरेंशिएशन ज्यादा होती है, वैरायटी होती है. देन वी हैव ग्रुप सक्सेस. ग्रुप सक्सेस, ग्रुप सक्सेस इज डायरेक्टली रिलेटेड टू ग्रुप कोहेशन. ग्रुप सक्सेस जो है, अच्छा व्हाट इज ग्रुप सक्सेस. जब एक टीम कामयाब होती है ना, तो सारे मेंबर्स जो हैं वो आपस में शेयर करते हैं सक्सेस को. व्हेन अ टीम सक्सीड्स, तो ऑल द ग्रुप मेंबर्स शेयर अ कंट्रीब्यूशन इन सक्सेस, तो कोहेशन बढ़ जाती है. व्हेन अ टीम फेल्स, तो नो वन वॉन्ट्स टू शेयर द कॉन्ट्रीब्यूशन इन फेलियर, कोहेशन कम हो जाती है. इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी. इंसानी फितरत है कि जब आप कामयाब होते हैं तो यू ट्राई टू टेक द क्रेडिट ऑफ सक्सेस, बट इफ यू फेल यू विल ब्लेम अदर्स फॉर फेलियर. इसके ऊपर एक बड़ी अच्छी मजे की रिसर्च हुई, एक बड़ी इंटरेस्टिंग रिसर्च हुई इसके ऊपर. और वो रिसर्च ये थी कि उन्होंने क्या किया लोगों ने, कि एक विनिंग क्रिकेट टीम जिसके 11 लोग थे, स्टडी वॉज कंडक्टेड एंड वॉट दे डिड वॉज इट वॉज आस्क्ड फ्रॉम 11 प्लेयर्स ऑफ अ विनिंग क्रिकेट टीम अबाउट देयर कॉन्ट्रीब्यूशन इन सक्सेस. उनसे पूछा कि आपके ख्याल में आपकी कितनी कंट्रीब्यूशन थी सक्सेस के अंदर आउट ऑफ 100%. ठीक है, तो आइडियली होना तो ये चाहिए था कि जो 11 के 11 लोग जवाब देते, जब उन सबको ऐड करते तो आंसर 100 आता ना. अगर रैशनल आंसर आता हर तरफ से, तो जब सबके आंसर्स को आप ऐड करते तो आंसर आता 100%. ठीक है, लेकिन जब सबके आंसर्स को ऐड किया गया तो आंसर आया कोई 345%. किसी ने कहा 20%, किसी ने कहा 30%, किसी ने कहा 40%. जब सबके आंसर को ऐड किया तो आंसर आया, तो इसका मतलब हर मेंबर ये बिलीव कर रहा है कि मेरी कंट्रीब्यूशन सक्सेस में ज्यादा है. एवरी मेंबर इज बिलीविंग दैट ही और शी हैज कंट्रीब्यूटेड मोर इन सक्सेस. अच्छा, इसी तरह इट वॉज आस्क्ड फ्रॉम 11 प्लेयर्स ऑफ अ लूजिंग टीम अबाउट देयर कॉन्ट्रीब्यूशन इन फेलियर. लूजिंग टीम से पूछा गया कि आपके फेलियर में आपकी क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है आउट ऑफ 100%. अब आइडियली सबके जब आंसर आते तो सबका सम 100% होता, लेकिन आंसर जब आए सबके तो सम बना 45%.
यानी हर मेंबर कह रहा है कि मेरा कंट्रीब्यूशन कम से कम है फेलियर में, कोई 2% कह रहा है, कोई 10% कह रहा है, कोई 3% कह रहा है, कोई 4% कह रहा है। इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी। इसे कहते हैं सेल्फ, यानी द मोर सक्सेसफुल अ ग्रुप द ग्रेटर द इंसेंटिव टू बी पार्ट ऑफ द ग्रुप। जब एक ग्रुप कामयाब होता है तो उसका हिस्सा महसूस करने में आप फख्र महसूस करते हैं ना, उसका हिस्सा बनने में, हेंस कोहियन बढ़ जाती है। एंड इफ अ ग्रुप फेल्स कोहियन वुड बी लोअर। इस कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी। ह्यूमन नेचर है दैट वी ट्राई टू टेक क्रेडिट ऑफ सक्सेस एंड वी ट्राई टू ब्लेम अदर्स फॉर फेलियर। फिर अगला फैक्टर है प्रेस्टीज, बैरियर टू एंट्री इन अ ग्रुप। इंसानी फितरत है कि जब किसी ग्रुप का हिस्सा बनना मुश्किल होता है तो द आउटसाइडर्स विल हैव ग्रेटर डिजायर टू ज्वाइन द ग्रुप। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई बड़ा एलीट एकेडमिक इंस्टीट्यूशन है, बड़ा कोई तालीमी इदारा, आईकैप की मिसाल ले लें। अब आईकैप को ज्वाइन करना मुश्किल है ना, आईकैप का मेंबर बनना मुश्किल है ना, तो जितना मुश्किल है किसी ग्रुप का हिस्सा बनना उतनी डिजायर बढ़ जाती है उस ग्रुप का पार्ट बनने में। अपने नाम के साथ ACA लगवाने की डिजायर कितनी ज्यादा है, बिकॉज प्रेस्टीज बहुत हाई है ग्रुप की, ग्रुप कोहेशन बहुत ज्यादा है। ठीक, हाउ मेनी ऑफ यू हैव अ डायर नीड टू हैव ACA विद योर नेम। ठीक है ना, डिजायर कितनी ज्यादा है सबकी ना, बस नाम के साथ लारेब सुहेल अहमद ACA, अब्दुल माजिद ACA, सना अरूज ताहिर ACA, यू सी, सो दैट इज हाउ इट वर्क्स। फिर 10 साल के बाद आप FCA कहलाएंगे। ठीक है, सो जितनी प्रेस्टीज एंट्री की ज्यादा होती है उतनी कोहियन बढ़ जाती है। देन वी हैव टास्क कोहियन। टास्क कोहियन कहते हैं ये बिलीफ कि एक काम एक बंदा नहीं कर सकता, द ग्रेटर द नीड फॉर अ टास्क टू बी कम्प्लीटेड बाय अ ग्रुप रादर देन इंडिविजुअल। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्रिकेट मैच है या फुटबॉल मैच है, फुटबॉल मैच एक बंदा नहीं जीतता, फुटबॉल मैच पूरी टीम जीतती है। टास्क कोहियन बहुत ज्यादा है, टास्क कोहियन जो है दैट इज वेरी वेरी हाई। तो जितनी टास्क कोहियन ज्यादा होती है उतनी ग्रुप कोहियन बढ़ जाती है, जितनी टास्क कोहियन कम होती है ग्रुप कोहियन भी कम रहती है। मेंबर विल एक्सेप्ट द फैक्ट दैट दे हैव टू वर्क टुगेदर टू अचीव द गोल। तो हायर द टास्क कोहियन हायर वुड बी द ग्रुप कोहियन। हायर टास्क कोहियन लीड्स टू हाई ग्रुप कोहियन। टास्क कोहियन ज्यादा होगी तो ग्रुप कोहियन ज्यादा होगी। ठीक है, देन वी हैव रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट्स। फिर हमारे पास रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट्स आ जाती हैं। अवेलेबिलिटी ऑफ रिवॉर्ड फॉर मेंबरशिप और पनिशमेंट फॉर लीविंग द ग्रुप। जितना किसी ग्रुप में रिवॉर्ड्स और पनिशमेंट ज्यादा होंगी उतना वो ग्रुप ज्यादा कोहेसिव होगा। मेंबर्स अगर काम करेंगे तो रिवॉर्ड मिलेगा, काम नहीं करेंगे तो पनिशमेंट मिलेगी। जितना ये कॉन्टेंट ज्यादा होगा उतनी ग्रुप कोहेशन भी ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, so being part of a group will give you a reward, or you know if not working will lead you to punishment, it will increase group cohesion. Competition from external group, external groups ki taraf se jo competition milta hai aapko, ye insani fitrat hai ki hamari competitive instinct jaag jati hai jab hame competition milta hai bahar se. When we are given competition it develops our competitive instinct. पाकिस्तान क्रिकेट टीम अगर स्कॉटलैंड के साथ मैच खेलेगी तो कोहियन कम होगी, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम अगर इंडिया के साथ मैच खेलेगी तो कोहियन ज्यादा हो जाएगी। ठीक है ना, लैक ऑफ कॉम्पिटिशन फ्रॉम ऑल्टरनेट ग्रुप कैन लीड टू इरोजन इन कोहियन। इरोजन कहते हैं फेड अवे हो जाना, खत्म हो जाना। तो अगर आपको कॉम्पिटिशन नहीं मिल रहा तो आपकी कोहियन इरोड हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। एज मेंबर्स डू नॉट फील एनी प्रेशर टू परफॉर्म। हाउएवर व्हेन कॉम्पिटिशन इज इमर्ज्ड ग्रुप्स विल बिकम मोर कोहेसिव, बिकॉज कंपेटिटिव इंस्टिंक्ट आपकी एम्पलीफाई हो जाती है, जाग जाती है, डेवलप हो जाती है, और आपकी डिजायर टू डिफीट जो है ये आपको ड्राइव करती है हर इंसान में। आपने नोट किया होगा जब आप कभी सड़क पे गाड़ी चला रहे होते हैं बड़े सुकून से आप जा रहे हैं और किसी ने आपको बड़ा बुरा ओवरटेक किया है या किसी ने आपको बड़ा रैश ओवरटेक किया है तो आपकी एकदम कंपेटिटिव इंस्टिंक्ट जाग जाती है, ठीक है, और फिर आप रेस लगाते हैं, ऐसे ही है ना। बिकॉज उस वक्त जो कंपेटिटिव इंस्टिंक्ट है वो डिफीट करने की है रादर देन विनिंग की, वो डिफीट करने की होती है। जीतना तो कुछ नहीं है ना, कोई रेस थोड़ी हो रही है, कोई फिनिशिंग लाइन थोड़ी है कि आप फिनिशिंग लाइन पे जाएंगे तो आपको कोई ट्रॉफी मिलेगी, लेकिन दूसरे को हराना है, दैट ड्राइव यू ऑन। ठीक है ना, देन वी हैव लोकेशन। ऐसे ग्रुप जिनको आप सेग्रीगेट, सेग्रीगेट कहते हैं अलग कर देना, सेग्रीगेट मीन्स सेपरेट कर देना फ्रॉम अदर, विल टेंड टू बी मोर कोहेसिव। फॉर एग्जाम्पल चार बंदों की टीम है और उन चार बंदों को आपने एक अलग लोकेशन दे दी, अलग ऑफिस दे दिया है, वो अलग से बैठते हैं,
Now they will be more cohesive. क्योंकि सेंस ऑफ आइडेंटिटी, ये वर्ड सही कर लें, दिस इज आइडेंटिटी नॉट आइडेंटिफाई. जब चार लोगों को आप अलग से एक जगह दे देते हैं बैठने की तो सेंस ऑफ आइडेंटिटी बिल्ड हो जाती है. इट बिल्ड द सेंस ऑफ आइडेंटिटी. ठीक है. देन स्टाइल ऑल्सो मैटर्स, लीडरशिप स्टाइल भी मैटर करता है. इफेक्टिव लीडरशिप स्टाइल जो होता है, जो कि मैच करे, फील्डर का मॉडल याद करें या फिर हर्शियन ब्लैंकेट याद करें, तो जो स्टाइल है लीडरशिप का, दैट हैज टू मैच विद द एनवायरनमेंट, मीन इट हैज टू मैच विद द पर्सनैलिटी एंड द स्किल्स ऑफ द सबऑर्डिनेट्स. इन इफेक्टिव स्टाइल जो होगा, दैट विल अल्टीमेटली इरोड ग्रुप कोहीजन. ग्रुप कोहीजन खत्म हो जाएगी अगर स्टाइल इन इफेक्टिव होगा. एंड देन वी हैव सोशल कोहीजन. सोशल कोहीजन का मतलब है कि ग्रुप मेंबर्स किस हद तक बाहर मिलते हैं, वर्क प्लेस के बाहर इंटरेक्ट करते हैं, सोशली इंटरेक्ट करते हैं. हमने पढ़ा था ना ऊपर इनफॉर्मल ग्रुप्स का जो कॉन्सेप्ट था, तो दैट इज व्हाट इनफॉर्मल ग्रुप्स आर. सोशल कोहीजन से मुराद है कि किस हद तक वो जो फॉर्मल टीम या फॉर्मल ग्रुप है, वो इनफॉर्मली भी कनेक्टेड है एक दूसरे के साथ. तो सोशल कोहीजन जितनी ज्यादा होती है, हायर द सोशल कोहीजन, हायर वुड बी द ग्रुप कोहीजन. ठीक है. जब टीम मेंबर वर्क प्लेस के बाहर मिलते हैं, दूसरे के साथ कनेक्ट करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, तो सोशल कोहीजन ज्यादा होती है. सोशल कोहीजन ज्यादा होगी तो ग्रुप कोहीजन ज्यादा हो जाएगी. तो ये 10 फैक्टर्स हैं टोटल. दे आर 10 फैक्टर्स इन ऑल. साइज ऑफ द ग्रुप, हेट्रोजेनिटी, होमोजेनिटी, ग्रुप सक्सेस, बैरियर्स टू एंट्री और प्रेस्टीज, टास्क कोहीजन, रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट, कॉम्पिटिशन, लोकेशन, स्टाइल ऑफ लीडरशिप एंड सोशल कोहीजन. सो दीज आर 10 फैक्टर्स. एग्जामिनर ने पेपर में 10 के 10 फैक्टर्स के नाम पूछे थे एक क्वेश्चन के अंदर. 9 चैप्टर को हमने चार हिस्सों में डिस्कस किया है. एक बर्ड्स आई व्यू लेते हैं इस चैप्टर का, फिर इसे कंक्लूड करते हैं. 9 चैप्टर में हमने चार मेन पार्ट्स डिस्कस किए हैं. पहला हमने पढ़ा है इंडिविजुअल एंड ग्रुप बिहेवियर. इस पार्ट में हमने डिस्कस किया सबसे पहले इंडिविजुअल करेक्टरिस्टिक्स एट वर्क. देन वी डिस्कस ग्रुप करेक्टरिस्टिक्स. इसमें हमने फॉर्मल इनफॉर्मल को डिफ्रेंशिएट किया. ये पेपर में आ चुका है क्वेश्चन, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल का डिफरेंस. फिर हमने डिस्कस किया इंडिविजुअल अप्रोच एंड टीम अप्रोच टू वर्क. तीसरा पार्ट ये पढ़ा हमने, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. और चौथा हमने पढ़ा रोल ऑफ मैनेजमेंट इन टीम बिल्डिंग. ठीक है जी. एज सून एज वी विल कंप्लीट द सब्जेक्ट नेक्स्ट वीक के एंड पे, 10 चैप्टर पढ़ने के बाद फिर हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे आएंगे. ठीक. रोल ऑफ मैनेजमेंट इन टीम बिल्डिंग ये डिस्कस किया. फिर हमने डिस्कस किए टीम्स एंड टीम रोल्स. इसमें हमने तीन अपना बातें डिस्कस की. पहले हमने पढ़ा टीम और वर्क ग्रुप का डिफरेंस, फिर हमने सक्सेसफुल वर्क टीम के फीचर देखे, फिर हमने बेलबिन के टीम रोल्स को डिस्कस किया. सो दैट वाज अ वेरी क्विक टॉपिक. फिर हमने डिस्कस किया टीम फॉर्मेशन एंड टीम डेवलपमेंट को, टकमैन का मॉडल देखा, और हमने इसमें बैलेंस थ्योरी डिस्कस की. इसमें हमने दो चीज़ें डिस्कस की. एंड देन टुडे वी स्टार्टेड एंड फिनिश्ड द लास्ट पार्ट, इफेक्टिव एंड इफेक्टिव टीम के करेक्टरिस्टिक्स देखे, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन के 3E मॉडल को डिस्कस किया, टूल्स एंड टेक्निक्स देखी. 6 टेक्निक्स हैं और 2 टूल्स हैं. और हमने ग्रुप कोहीजन के 10 फैक्टर्स को अंडरस्टैंड किया. दैट ब्रिंग्स अस टू एंड ऑफ दिस चैप्टर. इंशाल्लाह इस चैप्टर के पास्ट पेपर क्वेश्चंस हम लोग मंडे को डिस्कस करेंगे, और हम 10 चैप्टर मंडे को स्टार्ट करेंगे. 10 चैप्टर में सिर्फ दो चीज़ें हैं, निगोसिएशन है और कॉन्फ्लिक्ट है. पहले हम कॉन्फ्लिक्ट पढ़ेंगे, फिर हम निगोसिएशन पढ़ेंगे. वी विल चेंज द सीक्वेंस, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट पहले आता है, निगोसिएशन बाद में होती है. जब तक कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, देयर विल बी नो निगोसिएशन. So in order for a negotiation to occur, conflict has to be there. अगर conflict नहीं है तो फिर negotiation भी नहीं होगी. तो ये 10 chapter हमारा इंशाल्लाह अगले हफ्ते चलेगा. Tuesday को 8 chapter के, Tuesday को 22 तारीख को 8 chapter के second half का test है. ठीक है. और Friday को 9 chapter का test है 25 तारीख को. और उसके बाद 29th को 10th chapter का test है. ठीक है. 10 चैप्टर हमारा 25 तारीख को कंक्लूड हो जाएगा. 26 से हम लोग रिवीजन्स करेंगे और 31st तक हमारी रिवीजन्स चलेंगी. हम लोग पूरी किताब को एक दफा रिवाइज करेंगे 4-5 लेक्चर्स में थ्रू आउट. ठीक हो जाएगा. मतलब उससे थोड़ी सी आपकी अंडरस्टैंडिंग और क्लियर हो जाएगी, आपकी तैयारी थोड़ी और बेहतर हो जाएगी. सो फार सो गुड. चलें फिर मंडे को इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे. सैटरडे को कर लें. यू मीन टू से कि हम अब आपका ट्यूसडे को स्केड्यूल है 8th का, और अच्छा 26 को आप कह रहे हैं, 26 को. ठीक है, वी कैन डू इट. 26 को कर लेते हैं, नो प्रॉब्लम. 9th का हम 26 को करते हैं. ठीक है. चलें, सी यू ऑन मंडे देन. गुड लक, अल्लाह हाफिज.